को मेरा नाम है अली भाई। आप देख रहे हो फरीद बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपने फीमेल देखा 10 रुपए लगाए 1200 बचाए, वो कैसे आज हम आपको दिखाते हैं। ये हमारे पास एक पुरानी बैटरी है जी, देखो ये पुरानी बैटरी है हमारे पास। ये एक बैटरी ठीक है। ये आप बल्ब चेक करो इसके ऊपर, ये देखो इसका बल्ब चल रहा है, ठीक है भैया। ये देखो अभी हम इसको लगाएंगे, इसको ये बल्ब नहीं चलेगा। ये देख लिया आप लोग, ठीक है भैया। ये चेक करो जी आप, ये पुरानी बैटरी है जी, आप चेक करो आगे लेके आओ। ये देखो ये वही बैटरी है। कई लोग कहते हैं बैटरी चेंज कर लेते हैं, लेकिन बैटरी हम चेंज नहीं करते, ठीक है। इसके अंदर करंट नहीं है, बिल्कुल भी इसके अंदर करंट नहीं है। ये देखिए आप, इसको हम लगाएंगे, इसका बल्ब नहीं चल रहा। इसके ऊपर लगाएंगे तो ये बल्ब बिल्कुल सही चलेगा। ये आप चेक कर सकते हो, ये देखो ठीक होगा। ये देखो अभी हम आपको ये पुरानी बैटरी ठीक करने का तरीका बताएंगे। सिर्फ 10 रुपए में आप लगाएं, आपकी बैटरी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपने इसके ये पेज खोल लेने हैं, ये देखो ये पेज आपने इसके 6 के 6 पेज खोल लेने, ऐसे ठीक हो गया। ये पेज आपने खोल के इसका फिर जो तेजाब है वो आपने निकाल देना। इसके अंदर आपने नया तेजाब डालना है, फ्रेश तेजाब। अभी हम इसको बाहर निकालेंगे तेजाब को, आपको चेक कराएंगे जी, देखो ठीक हो गया जी। अभी ये देखिए तेजाब दोगे हम नया डालेंगे, ये देखिए अभी हमने इसका तेजाब निकाल लिया, ये देखो ठीक हो गया। चेक करो ये बैटरी बिल्कुल खत्म है। अभी हम इसके अंदर देखो ये पानी है, पानी आप चेक कर सकते हो। कई लोग कहते हैं ये तेजाब होगा, लेकिन नहीं, ये पानी है। आपको इसके अंदर ये पाउडर आपको मिल जाएगा, ये वाला। ये देखिए इसके पास हमारे पास पाउडर है। आपने 10 रुपए का ले लेना है। देखिए आप पाउडर है, अभी हम आपको बताएंगे इसी वीडियो में। सिर्फ आपने 10 रुपए का लेना है, ज्यादा नहीं आपने लेना। आपने लाके इसके अंदर इसको डाल देना है ऐसे। ये देखिए आप इसके अंदर ऐसे डाल लेंगे ना इसका पाउडर। इसका क्या नाम है, हम आपको इसका नाम भी बताएंगे, आपने वीडियो पूरी देखनी है। इसका जो नाम है वो है टाटरी। तो अभी हमने इसको इसके अंदर वीडियो को डाल लिया है, ये आप चेक करो। फिर आपने इसको ढक्कन लगा के अच्छे तरीके से इसको हिला लेना है ऐसे। देख सकते हो, इसको आपने हिला के फिर आपने इसके अंदर इतना पानी डालना है। ये आप निशान देख सकते हो ना, इतना। ये देखो ये लकीर, दूसरी लकीर, इसके ऊपर आपने पानी डालना है। ये देखो ये पानी है बिल्कुल। अभी हम इसको डालेंगे, ये आप चेक कर सकते हो। ये देखें, ये देखिए आपने इसको ऐसे इसके अंदर पानी डाल लेना है, ठीक होगा गाइस। ये देखो जी, तो अभी हमने इसको ये केमिकल इसके अंदर डाल लिया है, ठीक है। अभी हम इसको सिर्फ 10 मिनट चार्जर पे लगाएंगे, फिर आपको चेक कराएंगे। तो अभी हम इसको लगाएंगे सिर्फ 5 मिनट चार्जर पे। ये देखो अभी हम इसको चार्जर लगा रहे हैं, 5 मिनट के अंदर अंदर ये बैटरी आपकी बिल्कुल फुल हो जाएगी, ठीक है भैया। ये आप चेक कर सकते हो। आपने इसको ऐसे 5 मिनट चार्जर पे लगा के छोड़ देना है। ये आप अभी देखिए इसके अंदर बुबले निकलना शुरू हो जाएंगे, आप चेक कर सकते हो। तो हमारी बैटरी अभी चार्जर हो चुकी है। अभी हम इसको उतारेंगे, उतार के आपको चेक कराएंगे, ठीक होगा। तो ये देखो हमारी बैटरी बिल्कुल फ्रेश हो चुकी है। अब ये देखो आप इसके बुबले चेक करो कैसे निकल रहे हैं, देख रहे हो। ये देखो गाइस, ये देखो क्या बात है। ये था 10 रुपए लगाए 1200 बचाए, क्या बात है, क्या बात है। अभी आप देख सकते हो हमारी बैटरी बिल्कुल ओके हो चुकी है। अभी हम आपको बल्ब चला के चेक कराएंगे इसका। तो अभी हमारी ये देखो बैटरी बिल्कुल चार्जर हो चुकी है। जो देखो आप, ये वही बैटरी है। कहीं आप लोग बैटरी चेंज कर लीजिए, बैटरी हमने चेंज नहीं की है। तो अभी हम इसको आपको इसका करंट चेक कराएंगे। आपने ये तार उतार के इसको लगा लेंगे, ये देखो ये तार हमने लगा ली है। ये वही बल्ब है, ये देखो हमारे पास। अभी हमने इसको बल्ब चेक करा, ये बिल्कुल करंट ओके दे रही है बैटरी। अभी हमारी बिल्कुल चार्जर हो चुकी है। ये देखो पहले बल्ब नहीं बल रहा है, अब ये बल्ब बल रहा है, ये आपको चेक कर सकते हो। ये देखो अभी हम इसका आपको करंट चेक कराएंगे। ये देखो आगे ले गया कैमरा मैन, ये देखो इसका करंट कितना है। अभी हम इसके जो बोल्ट खोले हैं वो आपने बोल्ट 6 के 6 लगा देने हैं। आपने उसको एक मुंह वाले पेच का के बाद आपने इसके बोल्ट जो है वो टाइट कर लेने हैं, ठीक है भैया। ये देखिए इसके बोल्ट बिल्कुल अभी हम इसको टाइट करने लगे हैं। तो ये देखो हमारी ये बैटरी बिल्कुल अभी रेडी हो चुकी है। ये था आज का तरीका, 10 रुपए लगाए 1200 बचाए, वो कैसे हमने वीडियो आपको दे दिया, आप खुद चेक कर लें।
ओके जी, अल्लाह हाफिज, मिलते हैं अगली वीडियो में।